सभी भाइयों को राम राम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आज हम आपको फार्म दिखा रहे हैं कुलबीर भाई का, करमजीत भाई का, कपूरथला में। कपूरथला रेल कोच फैक्ट्री के पास हुसैनपुर गांव के पास इनका फार्म है। और अभी आपको पूरा फार्म दिखाएंगे, इनका सारा क्या सेटअप बना रखा है इन्होंने, कैसे बना रखा है। ये इन्होंने भैंसों का बना रखा है बाहर बांधने की जगह, कच्ची जगह मिट्टी डाल के बना रखी है। शेड डाल रखा है ऊपर छाया के लिए, ओपन है पूरा। और ये बिल्कुल ओपन शेड बना रखा है, नीचे मिट्टी डाल रखी है। भैंस इधर दिन में रेस्ट करती हैं। ये देखिए सारे पशु दिन में इधर बांध देते हैं। खुला हवादार है ये सारा सिस्टम इनका। और नेचुरल एनवायरनमेंट है बिल्कुल। इधर बांध देते हैं सारे पशु दिन में। कच्ची जगह बहुत ज़रूरी है पशुओं के लिए, इसलिए कच्ची जगह बना रखी है भाइयों ने। ये सारी भैंसें हमारे पास हरियाणा से आई हुई हैं। 2 भैंसें इनके पास घर की ब्रीड की हैं। मैंने एक वीडियो और डाल रखी है यूट्यूब पे, उस पर मैंने बता रखा है सभी एनिमल के बारे में डिटेल से। ये करमजीत भाई हैं, मिलिए इनसे। करो भाई साहब नमस्कार। नमस्कार भाई, सभी को राम राम भाई, सभी को पंजाब वालों को सत श्री अकाल। हाँ, ये देखिए इधर इन्होंने 2 साइलो पिट बना रखे हैं, बहुत बड़े बड़े हैं। कितने एकड़ का एक में आ जाए भाई साहब मक्की? इसमें 9 एकड़ का, दोनों में 9 एकड़ का, तो 18 9 एकड़ का भाई बता रहे हैं एक में, और 9 एकड़ का एक में आ जाता है। जो सबसे बड़ा उसमें 25 एकड़ का आता है। 25 एकड़ का भी साइलो पिट है भाई के पास, वो भी दिखाएंगे। ये भाई ने इधर मिल्किंग पार्लर बना रखा है। ये देखिए इसकी बिल्डिंग, अंदर से भी दिखाएंगे आपको। ये देखिए इधर भाई की बीएमसी लग जाएगी यहाँ। ये मशीनें वगैरह वेंसन कंपनी का लगा रखा है। ये देखिए अभी सेटअप करवाया है। ये लगभग 20 लाख रुपए खर्चा आ गया इसके ऊपर। भाई बता रहे हैं इसके ऊपर 20 लाख रुपए खर्चा आ गया। 16 गाय का इधर एक साथ मिल्किंग हो सकता है। ये देखिए बिल्कुल अटैच है ये फार्म के साथ। ये देखिए बहुत बढ़िया सेटअप बना रखा है भाई ने अच्छे तरीके से। बहुत प्रोग्रेसिव फार्मर हैं, बहुत बढ़िया फार्मर हैं। हरियाणा पंजाब में इनका नाम है बहुत बढ़िया। बाहर निकल जाएंगे इधर। ये देखिए अभी यहाँ से गाय निकल जाती है बाहर दूध निकलने के बाद में। और ये आ गया यहाँ के फार्म, ये बना रखा है भाई ने फार्म। ये देखिए आज आपको सारा फार्म दिखाएंगे भाई का। ये देखिए इधर ये गर्मियों में बैठने की जगह बना रखी है भाई ने, बहुत सुंदर। ये देखिए ये भाई ने दफ्तर बना रखा है, ऑफिस। ये देखिए ये यहाँ कुलबीर भाई बैठे हैं, यही संभालते हैं पूरा कामकाज। ये इनका ऑफिस है। ये भाई आए हुए हैं पीडीएफ से। ये इधर दवाइयाँ, डेयरी फार्मर को दवाइयाँ रखनी बहुत ज़रूरी है। ये दवाइयों का स्टॉक यहाँ है भाई का। चलो आगे दिखाते हैं आपको। ये बिल्कुल अच्छे जो होता है ना सेटअप, उस हिसाब से भाई ने बना रखा है। इधर दूध वाली गाय, ये जो अभी गब्बन है और ड्राई पीरियड शुरू है इनका,
ये गब्बन है, ड्राई पीरियड शुरू हुआ है, वो इधर बांध रखी हैं भाई ने। और आगे फिर बछड़ियाँ दिखाई दे रही हैं, आगे देखिए, मैं आपको पास जाके भी दिखाऊंगा। बीच में खाली जगह है, फीड यहाँ पे रखते हैं भाई। गाजर भी ले रखी है भाई ने, अच्छा कैल्शियम का स्रोत है गाजर। ये इधर भी बना रखा है भाई ने, इधर भी गाय हैं, मिल्किंग वाली हैं इधर। ये मिल्किंग वाली है, 40 से 50 लीटर तक है। कौन सी हैं? 40 से 50 वाली सारी? वो उसमें है, वो सामने वो भी 40 वाली है, इसमें है ज़्यादा दूध वाली। 40 लीटर से 50 लीटर के बीच की गाय हैं भाई बता रहे हैं, ये जो सामने आपको दिखाई दे रही है। वो कटड़ी वाला में तो उसमें एंट्री हो जाएगी, घोड़ी वाला में? घोड़ी वाले में नहीं है। अच्छा चलो, ये देखिए बिल्कुल ओपन स्पेस है इधर। ये 25 एकड़ का जो मैं आपको साइलो पिट बता रहा था ना, वो बना रखा है भाई ने। ये देखिए, इसमें 25 एकड़ का मक्की आ जाती है, जिसका साइलेज बन जाता है। ये देखिए, सभी गायें के अलग अलग हैं, काफ का अलग, दूध वालियों का अलग, ड्राई का अलग। ये इधर कटड़ियों का बना रखा है भाई ने। ये देखिए, कटड़ियाँ घर की तैयार की हुई कटड़ियाँ हैं सारी। आगे ये घोड़ियों का बना रखा है। घोड़ी कितनी रखी है भाई साहब? 2 है। 2 घोड़ियाँ रखी हैं भाई ने। हाँ निकाल दो, मैं थोड़ी देर से चला जाता हूँ। ये कटड़ियाँ देखिए सारी बहुत अच्छी तैयार कर रखी हैं। ये जो सामने कटड़ी दिखाई दे रही है आपको, ये लाडो की कटड़ी है, जो हमारे घर से आई थी उसकी कटड़ी है। ये देखिए, जब लाडो छोटी थी सेम टू सेम ऐसी थी। बिल्कुल खुला हवादार फार्म बना रखा है भाई ने, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। ये देखिए, ये भाई इधर घोड़ियाँ निकालेंगे बाहर, दिखाते हैं आपको। बालू मिट्टी डाल रखी है भाई ने, गाय के नीचे, घोड़ियों के नीचे, कटड़ियों के नीचे। जो बिल्कुल नेचुरल एनवायरनमेंट होता है ना, वो दे रहे हैं पशुओं को। ये देखिए, ये सारी गाय जो हैं 40 लीटर से 50 लीटर के बीच की गाय हैं। बहुत सुंदर गाय हैं। बहुत अच्छा फार्म बना रखा है। मारा तो नहीं किए? ये घोड़ियों का शौक है भाई को। इधर घोड़ियाँ, कौन सी किस्म की घोड़ियाँ हैं भाई साहब? ये नुकरी है भाई, नुकरी घोड़ियाँ हैं।
इनको भी खुली रखते हैं भाई साहब। ये देखिए, हट। इस साइड को निकल जा, इस साइड को। हाँ चलिए। ग्लोरी, ग्लोरी। देखिए भाई बुला रहे हैं। उसको देख रही हो, पंप वाले को। ग्लोरी आजा, आजा, आजा। ग्लोरी नाम रख रखा है भाई ने। आजा। 5.5 महीने के है भाई ये। 5.5 महीने की नुकरी बछेरी। हाँ बछेरी है। ये देखिए, आज पहली बार मैं कैमरे के सामने आया हूँ। चल रही है रिकॉर्डिंग? हाँ चल रही है भाई। और पहली बार पाँच महीने की है। ग्लोरी नाम है इसका। और इसका जो बाप है अयाली वाला, जानते नहीं होंगे शायद आप उसको। हाँ हाँ हाँ। 55,000 रुपया लेते हैं क्रॉसिंग की फीस हो। अच्छा अच्छा, उसकी हाँ उसकी बच्ची है ये। ऑल इंडिया चैंपियन था वो। बहुत बढ़िया बछेरी है भाई। चला इस साइड निकल जा फिर। इस साइड छोड़ दो कोई बात नहीं। अच्छा, वही भी साइड निकल जाएंगे। ये इसकी मदर? ये मदर इसकी। ये इसकी मदर है। इसकी एक बछेरी मैंने सेल कर दी, वो मुक्तसर में थर्ड लगी थी। मुक्तसर में थर्ड आई थी भाई बता रहे हैं। बछेरी सेल कर दी भाई ने। स्पॉटलेस बच्चा देगी, जब भी देगी ऐसे देगी, कोई स्पॉट नहीं होगा उसमें। स्पॉटलेस, बिल्कुल वाइट। हाँ बिल्कुल वाइट। बहुत खुश है पशु इनके पशुओं की आत्मा खुश हो जाती है। ऐसे फार्म पे पशु आके भी खुश हो जाता है। ये देखिए गाय, जो भाई बता रहे थे 40 से 50 लीटर के बीच की गाय हैं ये। इधर निकल जा, आ जाओ इस साइड निकल। ये अभी भाई जो जहाँ भैंस बांधते हैं वो जगह दिखाएंगे आपको। पहले भाई का भैंसों का ही काम था, गाय का फार्म बाद में शुरू किया है इन्होंने। पहले भैंस, कितनी भैंस रखते थे भाई साहब? 40-50 भैंस रखते थे भाई साहब पहले। इधर बांधते हैं भाई साहब भैंस। ये देखिए इनके फार्म की जगह, हवादार पंखे चल रहे हैं, बिल्कुल क्लीन, साफ़ सफाई की हुई है। बिल्कुल साफ़ सफाई का बेनिफिट ये है कि मास्टाइटिस वगैरह होने के चांस बहुत कम हो जाते हैं। ये देखिए, बहुत अच्छा फार्म बना रखा है भाई ने। इधर पशु भैंस बांधते हैं, इधर कबूतर का भी शौक है भाई को। आइए इनके कबूतर से भी मिलवाते हैं। ये देखिए, ये नया शेड बन रहा है कबूतर के लिए, थोड़े दिन में तैयार हो जाएगा। पेंट वगैरह होना बाकी है। ये देखिए कबूतर, आठ घंटे उड़ जाते हैं लगातार। 8 घंटे लगातार उड़ जाते हैं। इतने शौक किसी आदमी को होते हैं। भैंसों का भी शौक, घोड़ियों का भी शौक, कबूतर का भी शौक। भाई ने मुर्गा भी रखा है, बहुत शानदार। एक ही रखा है बता रहे हैं। ये देखिए, ये कौन सी किस्म है भाई? ये सील मुर्गा है। सील? हाँ। जो फाइट वाला नहीं होता है। अच्छा अच्छा। ये देखिए, बहुत विहंगम दृश्य है कबूतरों के साथ।
उस साइड चलांगे और ड्राई फॉडर वाला और देखेंगे। बहुत अपने पास कितना दूध हो जाता है डेली? अभी तो 11 क्विंटल है। 11 क्विंटल दूध भाई के पास डेली हो जाता है। और ये ड्राई फॉडर का स्टोरेज बना रखा है भाई ने। खेती बाड़ी का भी बहुत बढ़िया काम है। इनके पास 50-60 एकड़ ज़मीन है। 60 एकड़ ज़मीन है। सारी मशीनरी वगैरह रखी हुई है। इधर ट्रैक्टर खड़े हैं। 11 क्विंटल दूध डेली का है भाई का। ये गाड़ी दूध डालने के लिए रखी है। ये भाई का मकान है इधर। और वो पिंजरे वो नए तैयार किए हैं बछड़ियों के लिए। बछड़ियों के लिए HF की बछड़ियों के लिए नए तैयार किए हैं। कितनी आ जाएगी? 10 बछड़ियाँ आ जाएंगी। अलग अलग है, सभी अलग अलग हैं। ये देखिए, अभी ये शेड में जाएंगे थोड़े दिनों में है। हाँ, बस 1-2 दिन में चले जाएंगे। 1-2 दिन में शेड में चले जाएंगे। इधर भी ड्राई फॉडर का भाई ने तूड़े का बना रखा है। ये देखिए, इधर भी तूड़े का स्टॉक कर रखा है। और इधर भी दिखाते हैं भाई ने मशीनगिरियों के चारों तरफ पर्दे वगैरह लगा के बंद कर रखी हैं। हर चीज़ की प्रोटेक्शन है यहाँ पे। ये देखिए भाई का ट्रैक्टर न्यू हॉलैंड। इधर ट्राली, साइलेज कटर भी है ये इधर। हाँ जी, महंगी होनी है क्या? तो जैसा कि ये कुलबीर भाई आ गए हैं। दूध की डिलीवरी, गाय का सारा प्रबंध यही करते हैं। राम राम कर दो भाई साहब सभी को। राम राम भाई साहब, राम राम। ये इधर लेबर रूम है। यहाँ पे रुकते हैं लेबर वाले। ये चीफ कट ऊपर बना दिया नया लेबर रूम। साथ ही लेबर रूम हो गया, साथ ही किचन हो गया। किचन और लेबर रूम दोनों साथ में बना दिया ये ऊपर। ये देखिए, ठीक है भाइयों, बताना सभी कैसा लगा आपको भाई का करमजीत खेरा का फार्म। सभी को राम राम।